हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अभिषेक और आज आपके लिए लाया हूं कटअप का वीडियो। तो आज हम लोग एनालिसिस करेंगे कि बिलासपुर में कितना कटअप जाएगा। और ये डाटा बहुत लोग चोरी भी कर लिए हैं, अपने अपने यूट्यूब में डाल भी दिए हैं, लेकिन इसके पीछे पूरी मेहनत मेरा है। देखिए, इस ग्रुप से हम लोग डाटा कलेक्ट किए हैं, सबका स्कोर कार्ड हम लोग लिए हैं। उसके बाद हम लोग यहाँ पर हिट करके ये अच्छे से यहाँ पे बना दिए हैं। तो देखिए, बिलासपुर में 269 सीट है ना। तो उसमें मिनिमम अब अप्रेंटिस देखा जाए तो बहुत लोग किए हैं, लेकिन रियल सीसीए वाले तो बहुत कम ही हैं। मैंने पहले भी एनालिसिस कराया था जिसमें 657 थे रैंक ग्रुप के डाटा के अकॉर्डिंग, लेकिन वो फर्जी थे। देखिए, पहले भी कराया था इसमें, ये फर्जी भी डाटा है इसमें, क्योंकि एक ही रोल नंबर जो सीसी नहीं किए हैं, किए भी हैं, उनका डाटा सब मिक्स हो गया है। रोल नंबर में देख रहा था तो है ना, देखो लास्ट तक, पहले भी वीडियो में बनाया था। 657 है यहाँ पे। तो अभी हम लोग को जो डाटा मिला है, अभी जो नया डाटा है, ये मिला है व्हाट्सएप ग्रुप में, जो सब लोग अपने स्कोर कार्ड दिए हैं। तो इसमें देखो, सबसे पहले जो टॉप हैं किशन साहू, ये यहाँ के टॉपर हैं और इन लोग हैं। तो यूआर का कटअप गया है 76 और ओबीसी का कटअप गया है 75 और हम लोग एससी का कटअप गया है 67 और एसटी का कटअप गया है 62, है ना। इतना कटअप गया है। तो ये जो ज़्यादा मार्क्स वाले हैं, ये लोग चले जाएंगे अपने ओपन में। देख रहे हो, 80+ वाले ये लोग चले जाएंगे। अगर इसमें 77 76 इसमें अगर है ना, ओबीसी का तो 76 गया है तो नहीं बोल सकते, बाकी 80 वाले चले जाएंगे। और अगर इधर एससी एसटी से होंगे इन लोग, इनमें से कोई, तो इन लोग अपने कैटेगरी में चले जाएंगे। ठीक, बहुत लोग बोल रहे हैं अपने कैटेगरी में जाएंगे, लेकिन मेरे ख्याल से तो जाना चाहिए। ठीक, और जाएगा तो अच्छी बात है। अगर चले जाएंगे तो इधर यहाँ बीच से भी जो लोग होंगे, एससी और एसटी लोग, है ना, ओबीसी के लोग, ओबीसी लोग तो नहीं होंगे, ऊपर में थे, है ना। एससी और एसटी लोग यहाँ बीच में डाटा में होंगे, तो इन लोग अपनी कैटेगरी में चले जाएंगे अगर ऐसा हुआ तो, है ना। और होना भी चाहिए, ऐसे होगा ही, लगता है मुझे ऐसे ही होगा। नॉर्थन रेलवे जो रिप्लाई किया था, और देखो जो पहले डाटा आया था पिछली बार भी ऐसे आया था, ज़्यादा मार्क्स वाले चले जाएंगे अपने ओपन में। ठीक, तो ये कटअप देख रहे हैं, नीचे आते जा रहे हैं, नीचे आते जा रहे हैं। अब देखो 62 और ये आ रहा है इधर का डाटा 61 60। तो देखो 60 के ऊपर तो बहुत लोग हैं। और जिस दिन फाइनल लिस्ट भी आएगा तो देखना आप लोग, 75 इधर 60 तक ना, 100 नंबर तक तो रहेंगे ही, बाकी इधर डाउन होते जाएगा। इधर से ऐसी डाउन होते जाएगा 58 57 56। तो यहाँ तक पहुँच रहे हैं। देखिए डाटा अब इधर गिरने लगे। अब देखो डाटा लोवेस्ट कितना जा रहा है 37। अभी 155 लोगों का डाटा है ये। तो मैं ये बोल रहा हूँ, देखो बहुत लोग जनसंख्या है, और बहुत लोग कम वाले तो डाटा मुझे दिए नहीं हैं। जो मिला है मैं उन लोग को बनाया हूँ। उन लोग एड करने को भी नहीं बोल रहे थे, क्योंकि उन लोग डरे हुए थे, बहुत कम नंबर है ना, तो क्या हिट ऐड करोगे। तो मेरे ख्याल से तो 50+ वाले इधर सेफ जाते हैं, है ना। 52 तक इधर तो सेफ ही है। मैं तो पहले ही बताया था वीडियो में कितना ही जाएगा। अब अलग अलग कटअप बनाते जा रहे हैं लोग, है ना, उनके बारे में तो हम कुछ बोल नहीं सकते, बट मेरे ख्याल से 50+ तो सेफ ही हैं बिलासपुर जोन से। ठीक है, और जैसे ही कुछ अपडेट मिलेगा मैं आपको इन्फॉर्मेशन करूँगा।